यस अमेजिंग। ओह वाह, ये देखो दोस्तों, ये वाह ब्यूटीफुल टॉयज हम अनबॉक्सिंग करेंगे दोस्तों। तो देखिए, वीडियो को पूरा देखिए और कमेंट में बताइए कि आपको खिलौने पसंद आए कि नहीं। चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं ताकि आने वाली नई वीडियोस आपको मिलती रहें। यस वाह, देखो दोस्तों, खूबसूरत सी ब्यूटीफुल कार, नीड फॉर स्पीड कार। यस यस वाह, देखो दोस्तों, कितनी खूबसूरत कार, नीड फॉर स्पीड कार। ऑरेंज कलर की है और पिंक कलर भी है यहाँ। वाह, येलो कलर भी है। यस देखो दोस्तों, कितने खूबसूरत कलरफुल टॉयज हैं। इसको यहाँ रख देंगे। नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों। वाह ब्यूटीफुल अमेजिंग ऑटो रिक्शा। यस अमेजिंग। ओह देखो दोस्तों, खूबसूरत ऑटो रिक्शा है। यस इसकी अनबॉक्सिंग करेंगे और आप लोगों को दिखाएंगे कितने खूबसूरत कलरफुल टॉयज हैं। यस वाह, देखो दोस्तों, वाह यस अमेजिंग। ओह यस, इसको यहाँ रखेंगे। वाह यस, इसको यहाँ रखेंगे। नेक्स्ट देखते हैं जी। वाह ब्यूटीफुल बाइक। यस देखो दोस्तों, खूबसूरत बाइक है। यस इसको बाहर निकाल कर देखते हैं। यस ओह नया बाइक। यस अमेजिंग। ओह वाह, देखो कितना खूबसूरत बाइक है। यस वाह अमेजिंग। ओहो यस अमेजिंग। यस इसको यहाँ रखते हैं। नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों। यस ओह वाह ब्यूटीफुल अमेजिंग पुलिस कार। यस देखो दोस्तों, ये पुलिस कार है। इसको हम अनबॉक्सिंग करेंगे, बाहर निकाल के देखेंगे शापर से। वाह यस कितनी खूबसूरत है। यस ओह यस, हो गई। वाह यस, इसको यहाँ रखेंगे। नेक्स्ट वाह ब्यूटीफुल अमेजिंग कार। एक और कार हमारे पास, नीड फॉर स्पीड हाई रेसर कार दोस्तों, ग्रीन कलर की। यस इसको अनबॉक्स करके हम देखते हैं कि कितनी खूबसूरत है। यस वाह ओह अमेजिंग। देखो दोस्तों, वाह अमेजिंग, खूबसूरत कार। यस इसको यहाँ रख देते हैं। नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों, हमारे पास क्या है। ओह एक और येलो कलर की हमारे पास पुलिस कार आ गई। यस ओह इसको देखते हैं। ओह वाह वाह वाह, कितनी खूबसूरत कार है दोस्तों। यस ओह वाह यस अमेजिंग। ओह बाइक के साथ एक्सीडेंट हो गया। यस इसको यहाँ रखते हैं। ओह नेक्स्ट वाह ब्यूटीफुल टॉयज। यस अमेजिंग ब्यूटीफुल। वाह यस, इसको अनबॉक्सिंग करके रिक्शे को देखते हैं दोस्तों। ये रेड कलर का पुलिस रिक्शा है, ऑटो CNG रिक्शा। यस ओह वाह हो गया। यस अमेजिंग। ओह देखो दोस्तों, कितना खूबसूरत कार्टून वाला रिक्शा है दोस्तों, कार्टून वाला। ये मोटू पतलू जो रिक्शा चलाते हैं, ये वो रिक्शा है दोस्तों। यस अमेजिंग। ओह
इसको हम यहाँ खड़ा कर देंगे। यस, और हमारे पास देखो दोस्तों ये खिलौने पड़े हैं, मुख्तलिफ कलर्स के टॉयस। यस, इसको भी हम निकाल के देखते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल हमारे पास ये है सीमेंट बजरी मिक्सर ट्राला। यस, अमेजिंग, ओह वाह, ये देखो दोस्तों ये ट्राला है हमारे पास, अमेजिंग। यस यस, इसको हम यहाँ खड़ा कर देते हैं। यस, नेक्स्ट, ओह ब्यूटीफुल, देखो ये ऑयल टैंकर है दोस्तों, वीआईपी ऑरेंज कलर का। यस, यस देखो ऑयल टैंकर। यस, इसको हम यहाँ खड़ा कर देते हैं। यस, नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों। ओह वाह, ब्यूटीफुल, अमेजिंग। ये और हमारे पास ट्राला आ गया दोस्तों। यस, वाह, ये ग्रीन कलर का दोस्तों। नेक्स्ट देखते हैं, हमारे पास ये लास्ट है ब्लू कलर का। यस, अमेजिंग, ये ब्यूटीफुल हमारे पास ट्राला। यस, ये बिल्कुल बंद है हर जगह से, ट्रक। यस, वाह, इसको हम यहाँ रख देते हैं। नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों हमारे पास क्या है। वाह, ब्यूटीफुल। यस, इसको देखते हैं दोस्तों, ये क्या है। ओहो, खूबसूरत से फूल बने हुए हैं। यस, अमेजिंग। ओह, इसको ट्राई करते हैं, ये क्या है। ओहो, चलो इसको बाद में ट्राई करते हैं। इसको यहाँ रख देते हैं। यस, नेक्स्ट, ओह वाह, ये क्या है दोस्तों, खूबसूरत सा खिलौना, अमेजिंग, ब्यूटीफुल। ओह, बाहर निकालते हैं। वाह, यस, इसकी आवाज़ सुनो दोस्तों। वाह, अमेजिंग, कितने कलर्स है दोस्तों इसके अंदर। देखो ये ऑरेंज कलर, ये येलो कलर, ये ग्रीन कलर। वाह, ब्यूटीफुल खिलौना। यस, अमेजिंग। नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों। वाह, ब्यूटीफुल डक, कार्टून वाला डक। यस, देखो दोस्तों ये कार्टून वाला डक है हमारे पास। यस, कितने खूबसूरत इसके अंदर कलर्स हैं। यस, वाह, यस, अमेजिंग, ब्यूटीफुल। यस, हाँ, ये देखो दोस्तों। वाह, ओहो, रुक गया। वाह, इसको यहाँ रख देते हैं। नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों हमारे पास कौन सा खिलौना है। वाह, ब्यूटीफुल। यस, ये देखो दोस्तों क्या है, कितने खूबसूरत खिलौने हैं ये। वाह, आवाज़ सुनो दोस्तों। यस, वाह, अमेजिंग। इसको हम यहाँ रख देते हैं। यस, चैनल को जल्दी सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक करो और बेल आइकन को दबाओ ताकि आने वाली नई वीडियोस आपको मिलती रहें। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। सी यू नेक्स्ट टाइम।